Hi guys, wish you a very very good morning. This is me Aisha Joshi and you are watching me on the channel of Achievers. So here it is 12th of July and we are going to take today's the Hindu news analysis. Because it is Sunday, so we don't have editorial section, so we will take the important news as well as the important FAQs. Okay, so as you all know that we first start with a quotation. The first step of achieving your goal is to take a moment to respect your goal. Know what it means to you to achieve it. It is the article or the quote of Johnson. He wants to say the first step to achieving your goal is to take a moment to respect your goal. This is the basic funda to achieve the goal, that if you are going through something, you have to respect that particular thing, because without respect, nothing can be achieved. Okay, even if you are talking to a child, then he or she will definitely, in search of respect in you. If you will talk with respect, or if you will call them with respect, they will definitely come towards you. But if you are going not to talk with respect, then they will definitely not come to you. This is all happening to all the things surrounding you, no matter it is living or non-living. Everything needs respect. If you want to achieve your goal, you have to give them respect. Okay, and know what it means to you to achieve, because the thing is, they should know the goal should know that what and how important that particular goal is for you. Okay, so don't just disrespect or just take as granted to your goal. Just take it very seriously and just respect it. Okay, and hindi main bata deti hu main aapko. Jab bhi aapko kisi cheez ko, kisi maqsad ko achieve karna hai, to sabse pehle to aapko uski respect karna, aapko uski jo hai izzat karna seekhna hoga. Because jab tak aap ki izzat nahi karenge, ek bachcha bhi aapke kareeb nahi aayega. Ek bachcha bhi aapse respect ki ummeed karta hai, ab chahe wo living ho ya non living ho. Everything, every individual wants respect. Okay, so if you want to achieve your goals, sabse pehle to apne goal ko जो है रिस्पेक्ट करना सीखिए. एंड जब आप उसकी रिस्पेक्ट करेंगे तो वो आपकी रिस्पेक्ट ज़रूर करेगा. इट मीन्स इट विल डेफिनेटली कम टू यू. ओके, सो लेट्स टेक द इम्पॉर्टेंट न्यूज़ ऑफ टुडे. बीजेपी ऑफरिंग MLAs ₹25 crore टू टॉपल राजस्थान गवर्नमेंट. बीजेपी जो है MLAs को 25 crore रुपीज़ ऑफर कर रहे हैं, जिससे कि वो राजस्थान गवर्नमेंट को ओवरऑल कर सके, टॉपल कर सके, या हम कह सकते हैं कि कांग्रेस का आधिपत्य जो है समाप्त हो जाए और बीजेपी का जो आधिपत्य है वो स्थापित हो जाए. ऐसा बीजेपी जो है ऑफ़र कर रही है MLAs को. इवन 25 crore रुपीस ऑफ़र कर रही है, जिससे कि कांग्रेस की सरकार को गिराया जा सके. तो ये जो स्टेटमेंट है, ये जो आया है स्टेटमेंट, वो गहलोत जी से आया है. राजस्थान के CM है, सभी जानते हैं, वेरी वेल नोन स्टेट है राजस्थान, जिसके अंदर CM या हम कह सकते हैं जो पावर है, रूलिंग पार्टी है, वो अभी कांग्रेस है. और कांग्रेस जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रही है और काफ़ी एक्सपेक्टेशन भी है राजस्थान को कांग्रेस से. उसी के चलते जो है कांग्रेस सरकार का ये कहना है, क्योंकि कांग्रेस बहुत अच्छे से लीड कर रही है और बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रही है अपने स्टेट में, तो बीजेपी जो है वो हमें कोशिश कर रही है ओवर रूल करने की. बीजेपी कोशिश कर रही है कि वो जो MLAs हैं उनको पैसे ऑफर करते हुए उन्हें भी अपने कंट्रोल में कर ले. ठीक है, और ऐसा जो है स्टेटमेंट, या ऐसा हम कह सकते हैं कि एक जो है इल्ज़ाम जो है गहलोत द्वारा, जो कि CM हैं अशोक गहलोत राजस्थान के, उनके द्वारा लगाया गया है. ठीक है, और देखते हैं स्टेटमेंट्स क्या दिए हैं. MLAs हैव बीन ऑफर्ड एन एडवांस ऑफ 10 crore, हम आपको 10 crore रुपये एडवांस में देंगे और बाकी के 15 crore जो है काम हो जाने के बाद देंगे. बीजेपी लीडर्स ने ऐसा किया है
और बीजेपी लीडर्स को ऐसे लगता है जैसे वो बकरा मंडी में आए हैं, इट मींस गॉट मार्केट में आए हैं। तो समवेयर ये स्टेटमेंट रहा है राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत जी का। और वहीं बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट सतीश पूनिया जी का ये कहना है कि बीजेपी ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है ड्यूरिंग द राज्यसभा पोल्स, ऑल्सो दे हैव लेवल्ड सच एलिगेशन विच आर बेसलेस। जिस तरह के स्टेटमेंट्स या जिस तरह के जो है हम कह सकते हैं इल्ज़ाम जो दिए जा रहे हैं कांग्रेस द्वारा, ये पूरी तरीके से आधारहीन है, बेसलेस है, इनका कोई आधार नहीं है, कोई बेस नहीं है, एंड गवर्नमेंट इज़ जस्ट ट्राइंग टू गेट फोकस्ड और समथिंग लाइक दैट, ऐसा कहना है बीजेपी लीडर का, बीजेपी स्टेट प्रेजिडेंट सतीश पूनिया जी का। देखिए, वी डोंट नो व्हाट इट इज़ एंड व्हाई इट इज़, और समवेयर ये इफ़ेक्ट करता है या नहीं पार्टी को या हमारी जो गवर्नमेंट सिस्टम है डेमोक्रेसी को या हमारे जो इलेक्शन सिस्टम है उसे इफ़ेक्ट करता है नहीं, लेकिन इस तरह के स्टेटमेंट्स आना, इस तरह की हरकतें होना कहीं ना कहीं इलेक्शन प्रोसीजर को, इलेक्टोरल प्रोसेस को, या हम कह सकते हैं कि लोगों के माइंडसेट को ज़रूर जो है प्रभावित करता है। और इस तरह के स्टेटमेंट जो है वो कहीं ना कहीं एक बैड इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं पॉलिटिक्स का इन फ्रंट ऑफ आम पीपल, ओके, आम जन के सामने एक बहुत ही बैड इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं पॉलिटिक्स का यदि सीएम ने ऐसा किया जो स्टेटमेंट दिया है वो। अच्छा, ऐसे मुझे ऐसा लगता है पर्सनली, इफ़ यू आर गोइंग टू राइट द आंसर अबाउट ऑल दीज थिंग्स, है ना, डिफेक्शन ऑफ लॉ एंड ऑल, डिफेक्शन ऑफ डिफेक्शन जो है, डिफेक्शन का जो लॉ है या उससे रिलेटेड जो भी आप ये जैसा कि स्टेटमेंट देख रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जब पढ़ते हैं और देखते हैं और समझते हैं तो जो क्वेश्चंस आपको आंसर राइट करने होते हैं ना, जिन क्वेश्चंस के उसके अंदर आपको ये बताना होता है कि आपके क्या व्यूज़ हैं, तो समवेयर मुझे ऐसा लगता है इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के अंदर कि नहीं पता पार्टीज़ रूलिंग, देखिए जनरली पार्टीज अपोजिशन और जो रूलिंग पार्टी है उनके बीच में काम ही यही होता है इस तरह के स्टेटमेंट्स पास करना एंड ऑल। बट जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि सरकार का जो फोकस है वो इन सारी स्टेटमेंट्स से नहीं होना चाहिए, और यदि इस तरह के कोई स्टेटमेंट्स दिए जा रहे हैं, पब्लिकली ऐसा कोई वर्क किया जा रहा है, तो उन्हें ऐसे स्टेटमेंट्स को, ऐसी बातों को, ऐसे आर्टिकल्स को हमें जो है लाइमलाइट में लाने की या पब्लिकली न्यूज़ में लाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये आम जन के ऊपर एक बैड इम्पैक्ट क्रिएट करता है डेमोक्रेसी का, बैड इम्पैक्ट क्रिएट करता है गवर्नमेंट का, ओके, या समवेयर लोगों को पता होना चाहिए, पता भी है ये चीज़ें, लेकिन ये इस तरह के स्टेटमेंट बिना किसी एक्शन के, अगर इस तरह का कोई एक्शन सामने आता है या कोई जांच पड़ताल होती है और उसमें ये चीज़ें सामने आती है तो डेफिनेटली इस पर कार्य होता है, लेकिन सरकारों द्वारा इस तरह के मैटर्स डिस्कस करना पब्लिकली अपने आप में एक जो है क्वेश्चन मार्क खड़ा करता है गवर्नमेंट सिक्योरिटी और गवर्नमेंट जो सिस्टम है उसके ऊपर, है ना। सो समवेयर जो है इसके दोनों एस्पेक्ट हैं, कहीं ना कहीं लोगों को ये चीज़ें पता भी होनी चाहिए, लेकिन कई बार ये चीज़ें एक रॉन्ग या बैड इम्पैक्ट क्रिएट करती हैं, ओके। सो दिस वॉज द बेसिक आर्टिकल। एंड अगर हम बात करें कि पार्टी की पोजिशन क्या है राजस्थान के अंदर, तो देखिए आप सरकारों की पोजिशन देख सकते हैं, कांग्रेस जो है वो यहाँ पे 107 पे स्टैंड करती है, वहीं बीटीपी जो है वो 2 सीट्स पे स्टैंड करती है, सीपीआई जो है वो 2 सीट्स पे है, आरएलडी 1, इंडिपेंडेंस 13, बीजेपी स्टैंड्स एट 72 एंड आरएलपी स्टैंड्स एट 3। तो समवेयर टोटल देर आर 200 सीट्स एंड द सीट्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड इन दिस मैनर, ओके। So, this was the basic article. Now, let's take another article. Height of Ganpati idols cannot exceed 4 feet. Maharashtra government का strict order आया है. और जो है, उन्होंने ये ऐसा कहा है. महाराष्ट्र सरकार का ये order है. जैसा कि गणेश चतुर्थी जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण उत्सव है, महोत्सव रहता है महाराष्ट्र का, वो आने वाला है, उसी से पहले जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट का ऐसा कहना है कि गणपति की जो मूर्ति है उसकी जो हाइट है वो 4 फीट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। स्टेट ने जो है मंडल से पूछा है कि वो इस तरह के जो आइडल का जो इमर्शन है उसे अभी पोस्टपोन कर दें। दी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ऑन सैटरडे डायरेक्टेड गणेश मंडल्स, जो गणेश मंडल्स बने हुए हैं
उनको जो कि इमर्शन का वर्क करते हैं उन्हें रिस्ट्रिक्ट किया है कि आप जो हाइट है गणपति जी की गणेश चतुर्थी इस साल गणेश चतुर्थी से पहले जो गणपति जी की हाइट डिसाइड की गई है वो करीब 4 फीट की गई है, 4 फीट से ज़्यादा हाइट नहीं होनी चाहिए। यही जो नोटिफिकेशन है ये होम डिपार्टमेंट में भी इशू कर दिया गया है और ऐसा कहा गया है कि इवन देखिए जब होम डिपार्टमेंट में ये बात डिस्कस हुई थी तब 2 फीट तक ही बात आकर रुक गई थी, है ना, लेकिन उसको बढ़ा करके 4 फीट तक कर दिया गया है। द नोटिफिकेशन कम्स एमिड स्पाइक इन COVID-19 केसेस। अच्छा, इसका क्यों स्टेटमेंट ये क्यों दिया गया है, क्योंकि जितनी बड़ी मूर्ति होती है उतना बड़ा जो है उत्सव मनाया जाता है महाराष्ट्र के अंदर, उतना ही लार्ज लेवल पर जो है कार्य किया जाता है सम्मिलित होकर और अलग अलग कमिटीज़ द्वारा अलग अलग जगह पे गणपति स्थापना जो की जाती है विराजमान किए जाते हैं और उस पर जो है काफ़ी सारे रिचुअल प्रैक्टिसेस होती है फॉर नेक्स्ट 10 डेज। सो उन सभी को स्टॉप करने के लिए COVID-19 के चलते जो है इस सिचुएशन को कंट्रोल में लाने के लिए सरकार द्वारा ये डिसीज़न लिया गया है। ठीक है, गणपति जी की जो मूर्ति होगी वो 4 फीट की ही होगी, उससे ज़्यादा की नहीं होगी, और अगर उससे ज़्यादा की होती है तो सरकार उस पर कार्यवाही करेगी और इसी से जो है क्राउड कंट्रोल हो सकता है। जितनी बड़ी मूर्ति होती है उतना लार्ज लेवल पे क्राउड देखने को मिलता है महाराष्ट्र में, लेकिन इसीलिए स्टेटमेंट पास किया गया है कि यदि छोटी मूर्ति होगी 4 फीट के अंदर अंदर होगी तो उस लेवल पर ही क्राउड या उसी लेवल पर जो है सेलिब्रेशन देखने को मिलेगा। सो द नेक्स्ट आर्टिकल इज पद्मनाभ स्वामी टेम्पल केस रूलिंग टुमारो। पद्मनाभ स्वामी टेम्पल केस है जो देखिए बेसिकली है क्या, सुप्रीम कोर्ट ने ये शेड्यूल किया है कि वो मंडे को जजमेंट देंगे पद्मनाभ स्वामी टेम्पल केस के ऊपर। प्राइमरीली हु शुड प्ले अ डोमिनेंट राइट इन रनिंग दी टेम्पल एंड मैनेजिंग इन कंसिडरेबल एसेट्स। देखिए उसके एसेट मैनेजमेंट से रिलेटेड इशूज़ चल रहे थे, पद्मनाभ स्वामी के जो एसेट्स है उनसे रिलेटेड इशूज़ चल रहे थे। द सुप्रीम कोर्ट विल डिसाइड इट अस्ट वाइल रॉयल शुड बी अलाउड टू मैनेज एसेट्स ऑफ द पद्मनाभ स्वामी टेम्पल। देखिए रॉयल्स जितने भी हैं उनका ये कहना है कि पद्मनाभ स्वामी टेम्पल का जो जितना भी फंड है या उससे रिलेटेड जो भी एसेट्स हैं उसे कौन जो है मैनेज करेगा या कर रहा है, और उसी पर बेस्ड ये आर्टिकल है। ठीक है, कि ये जजमेंट क्या बताता है, द जजमेंट इज़ ऑन पिटीशंस चैलेंजिंग ए 2011 डिसीजन। 2011 में एक डिसीज़न दिया गया था केरला हाई कोर्ट द्वारा, उसके अगेंस्ट जो है पिटीशन जारी की गई है। द हाई कोर्ट हैड एसेंशियली हेल्ड दैट अपॉन द डेथ ऑफ द लास्ट रूलर ऑफ द अस्टवेल। देखिए रूलर का रूल चलता है और अभी जो रूलर रूल किया किंगडम जो रूल कर रहा है उसके बेसिस पे जब लास्ट रूलर की डेथ हो जाती है July 20, 1991 में, द पिटिशनर साइंड दिस पिटिशन। ओके, हिज हाइनेस श्री मार्थांडा वर्मा डिड नॉट स्टेप इनटू द शूज ऑफ द रूलर एंड cannot claim management rights over the temple under the provisions of the Travancore Cochin Hindu Religious Institutions Act 1950. Okay, so somewhere, well, let's see what the decision is coming out and कौन उसके assets को manage करेगा, ये सारी चीज़ें हमें आने वाले time में जो है Monday को even पता चल जाएगी। Supreme Court उससे related जो है स्टेटमेंट देगा, उससे रिलेटेड बेंच बैठेगी सुप्रीम कोर्ट की, यू ललित एंड इंदु मल्होत्रा जो है वो मेजर क्वेश्चंस के आंसर देंगे कि टेम्पल जो है वो एक पब्लिक एंटिटी है या उसके ऊपर जो है जो एक सिस्टम चला आ रहा है एसेट मैनेजमेंट का वही सिस्टम चलेगा, है ना, रॉयल्स ही उसे मैनेज करेंगे या ये एक पब्लिक उसके अंदर आ जाता है। तो ये चीज़ें हमें कल पता चल पाएगी। ओके, द नेक्स्ट आर्टिकल इज़ द एयरबॉर्न स्प्रेड ऑफ COVID-19 अ रिस्क। क्या एयरबॉर्न स्प्रेड जो है COVID-19 का वो अपने आप में एक रिस्क है क्या या नहीं। तो देखिए ये
ये जो आर्टिकल है इसको मैं इन डेप्थ डिस्कस नहीं करूँगी, क्योंकि हम कोविड-19 को बहुत ज़्यादा डिस्कस कर चुके हैं। हर आर्टिकल, हर डेली बेसिस पे एक आर्टिकल कोविड-19 का होता है और हम उन्हें डिस्कस भी करते हैं यहाँ पे, है ना। सो समवेयर हम सिर्फ हाइलाइट्स डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये जो आर्टिकल है ये फोकस करता है एयरबोर्न स्प्रेड को कोविड-19 के, इन अ लेटर व्हाट हैव साइंटिस्ट टोल्ड दी WHO। WHO को साइंटिस्ट ने जो है लेटर लिखकर क्या बताया है कोविड-19 के एयरबोर्न स्प्रेड को लेकर। हाउ डज द डिजीज़ पास फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर, कैसे एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक ये डिजीज़ पहुँचती है। ओके, सो इसके पीछे स्टोरी क्या है, एयरबोर्न अभी जो लेटेस्ट स्टडी गया है उसके चलते जो है 32 कंट्रीज़ ने सिग्नेचर करके एक लेटर WHO को प्रोवाइड करवाया है, जिसके अंदर एयरबोर्न ट्रांसमिशन की बात की है कोविड-19 के। अब उससे रिलेटेड क्या क्या चीज़ें इस आर्टिकल में दी गई है कि साइंटिस्ट किस चीज़ में बिलीव करते हैं, साइंटिस्ट का क्या मानना है, एरोसोल्स है क्या, ओके, एंड क्या एविडेंस है कि एरोसोल्स ट्रांसमिशन होता है या एयरबोर्न स्प्रेड होता है कोविड-19, ठीक है। और डज द ओपन लेटर ऑफ द WHO प्रेजेंट इनफ प्रूफ, क्या जो ओपन लेटर है WHO को ये अपने आप में एक इनफ प्रूफ है, 32 कंट्रीज द्वारा साइन किया हुआ जो लेटर है क्या ये अपने आप में पर्याप्त है ये शो करने के लिए कि हाँ ये एयरबोर्न डिजीज़ है, ऐसा क्या अपने आप में ये एक इनफ सोर्स है खुद को प्रूव करने के लिए या सरकार को ये बताने के, WHO को ये बताने के लिए कि इस पर कार्य चल रहा है और हम जानते हैं कि ये एक एयरबोर्न स्प्रेड है, इज़ इट इनफ टू गो थ्रू। बेसिकली काफ़ी देखिए कोविड-19 अपने आप में बहुत सारे क्वेश्चन मार्क खड़ा करता गया है, फर्स्ट डे से जब से ये आउट हुआ है तब से कई सारे क्वेश्चन मार्क खड़ा करता है। और बेसिकली मैटर ये है कि कोविड-19 अपने आप में अब तक जो है WHO द्वारा व अन्य जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके द्वारा स्टेटमेंट्स आ रहे थे कि एयरबोर्न नहीं है, सिर्फ ट्रांसमिशन होता है इसका व्हेन यू विल स्नीज और टच समवन और समथिंग लाइक दैट। तो अपने आप में एयरबोर्न है या नहीं है ये, और स्प्रेड होता है या नहीं एयरबोर्न स्प्रेड, एरोसोल्स जो है वो देखने को मिलते हैं या नहीं इस पर्टिकुलर डिजीज़ में, तो ये एक क्वेश्चन मार्क खड़ा था। इसी पर जो है 32 कंट्रीज़ ने साइन करके ये बताया कि एक एयरबोर्न स्प्रेड है और इसका रिस्क है कोविड-19 का, ऐसा साइन करके 32 कंट्रीज़ ने WHO को ये स्टेटमेंट दिया। लेकिन क्या ये एक लेटर जो उन्होंने लिख कर दिया है एयरबोर्न डिजीज़ या एरोसोल्स के रूप में एक्सप्रेस जहाँ किया गया है कोविड-19 को उनके द्वारा, तो क्या अपने आप में ये पर्याप्त है ये जानने के लिए कि ये जो है एयरबोर्न स्प्रेड होता है या नहीं कोविड-19 से, तो ये सारी चीज़ें इस आर्टिकल में दी गई हैं। अगर स्टडीज़ की बात करें तो स्टडीज़ ये बताती है कि एयरबोर्न वायरसेस कैन बी एक्सहेल्ड इन द इंडोर एनवायरनमेंट ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट्स, देयर इज़ एवरी रीज़न टू एक्सेप्ट दैट SARS COVID-2 बिहेव्स सिमिलरली एंड दैट ट्रांसमिशन वाया एयरबोर्न माइक्रो ड्रॉपलेट्स इज लाइकली अकॉर्डिंग टू साइंटिस्ट। ओके, तो स्टडीज़ जो है ये बताती है कि एयरबोर्न वायरस जो है वो एक्सेल करते हैं इंडोर एनवायरनमेंट ऑफ एन इन्फेक्टेड पेशेंट्स। सो समवेयर या इट इज़ मोर देन इनफ टू नो अबाउट और टू रीड अबाउट दैट या इट इज़ एयरबोर्न स्प्रेड डिजीज़। ओके, एयरबोर्न माइक्रो ड्रॉपलेट्स जो है वो देखने को मिलते हैं SARS-CoV में, तो उसके चलते ये कह सकते हैं कि येस इट इज़ अ एयरबोर्न स्प्रेड डिजीज़। ओके, और इससे रिस्क है या नहीं, तो डेफिनेटली रिस्क तो है, उसी पर बेस्ड ये आर्टिकल था। द नेक्स्ट इज शुड कुवैत्स ड्राफ्ट एक्सपैट बिल वरी इंडिया, क्या जो कुवैत का ड्राफ्ट एक्सपैट बिल है वो इंडिया को वरी करता है। बेसिकली व्हाट इज़ द प्रपोजल, विल इट बी डिफ़िकल्ट टू रिड्यूस द फॉरेन वर्कफोर्स इन द गल्फ कॉपरेशन गल्फ कॉपरेशन काउंसिल कंट्रीज़ वहाँ पे जो फॉरेन वर्कफोर्स कार्य कर रही है उस पर बेस्ड ये आर्टिकल है। उसका प्रपोजल क्या है, द कुवैत नेशनल असेंबली इज़ डिस्कसिंग सेवरल प्रपोजल्स टू रिड्यूस द शेयर ऑफ फॉरनर्स इन द कंट्रीज़ पॉपुलेशन, मतलब हमारी कंट्री के पॉपुलेशन के अंदर जो फॉरनर्स जितने भी हैं, फॉरन से आए हुए जो लोग हैं उन्हें जो है रिड्यूस करने की बात यहाँ पे कुवैत नेशनल असेंबली में की गई है, विच इज़ नाउ पैक्ड एट 70%, जो कि 70% पर है। देर आर मैनी प्रपोजल्स अंडर कंसिडरेशन, वन इज़ टू पुट कंट्री
कैप्स ऑन द नंबर ऑफ इमिग्रेंट्स इन द कंट्री. इस जितने भी इमिग्रेंट्स वर्क कर रहे हैं उनके उनको जो है कैप अप करने की ज़रूरत है. एंड इन दिस द प्लान इज दैट इंडियंस शुड नॉट एक्सीड 15%. अब इसका रीज़न क्या है, कुवैत के अंदर 15% से ज़्यादा जो है इंडियंस नहीं होने चाहिए, वाइल इजिप्शियंस, बांग्लादेशीज एंड फिलिपियंस एमंग अदर्स मस्ट नॉट रीच एक्सीड 10%. जबकि दूसरी अगर फिलिपियंस, बांग्लादेशीज या इजिप्शियंस की बात की जाए तो वो 10% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए. द हेड ऑफ पार्लियामेंट ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कमेटी MP खलील अल सलेह इज पुशिंग फॉर अ ड्रास्टिक रिडक्शन इन द नंबर ऑफ एक्सपैट्रीज. एंड असेंबली स्पीकर मरजोक अल गनिम एंड द गवर्नमेंट बिलीव दैट सच ड्रास्टिक मेजर्स आर इम्पॉसिबल दो एवरी वन अपियर्स टू अग्री इन प्रिंसिपल दैट द प्रपोर्शन ऑफ फॉरनर्स इन द पॉपुलेशन मस्ट बी रिड्यूज. द स्पीकर हैज सेड दैट दिस वीक दैट ही एंड अदर MPs शुड सबमिट अ न्यू ड्राफ्ट लॉ एम्ड एट बाइंडिंग द गवर्नमेंट टू ग्रेजुअली रिड्यूज द नंबर ऑफ एक्सपर्ट. बेसिकली ये जो पूरा मुद्दा है ये इस पर बेस्ड है कि वहाँ पर कुवैत में काफ़ी सारे फॉरेनर्स वर्क कर रहे हैं ऑलरेडी, है ना. तो अभी की सिचुएशन को देखते हुए एंड इवन वहाँ पे जो है सरकार का ये मानना है कि बाहरी देशों ने आकर के वहाँ के देश के लोगों को जो है बेरोजगार कर दिया गया है और उनका जो पैसा है वो बाहर भी कहीं ना कहीं जनरेट हो रहा है. देखिए ये स्टेटमेंट क्लियरली सरकारों द्वारा या नहीं दिया गया है, ये मैं एक सारा ओवरऑल एस्पेक्ट एज एन एस्पिरेंट अगर हम डिस्कस करते हैं तो हमें ये चीज़ें पता होती हैं कि यस ये जो पूरा उनके देश का जो करेंसी है वो सबसे पहली बात तो वो बाहर जा रही है. दूसरी चीज़ कि फॉरेनर्स जो मतलब वहाँ पे वर्क कर रहे हैं जिससे वहाँ के लोगों को जो एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो कम हो रही है और जितने सिटीजन्स हैं पॉपुलेशन बढ़ रही है और जितने सिटीजन वहाँ पे सर्वाइव कर रहे हैं उसमें से काफ़ी हद तक जो है फॉरेनर्स देखे जा रहे हैं. उसी को चलते इस टेंशन को जो है रिड्यूस करने के लिए ये स्टेटमेंट कुवैत नेशनल असेंबली में दिया गया है, ये डिस्कस किया गया है, कुछ प्रपोजल्स आए हैं और काफ़ी बड़े बड़े लीडर्स ने उन्हें सपोर्ट भी किया है कि ये जो फॉरेनर्स के जो नंबर है, फॉरेनर्स का जो परसेंटेज है उसे रिड्यूस किया जाना चाहिए इंडिया से 15, बाकी बांग्लादेशीज, इजिप्शियंस और फिलिपींस जो है वहाँ से 10% ही लोग कुवैत में सर्वाइव कर सकते हैं या जॉब कर सकते हैं, ठीक है. सो दिस इज़ ऑल अबाउट इट. ये पूरा आर्टिकल उसी पर बेस्ड है कि उससे रिलेटेड क्या क्या जो है ये प्रपोजल कौन हेड कर रहा है, कहाँ से हेड हो रहा है. इसके अलावा जो है इससे इसका जो है प्रभाव पेंडेमिक पे क्या पड़ेगा या पेंडेमिक का प्रभाव इस पे कहाँ देखने को मिल रहा है. व्हाट इज़ द प्रॉफिट ऑफ इंडियन कम्युनिटी इन कुवैत. कुवैत में जो इंडियन कम्युनिटी के लोग रह रहे हैं उनको क्या प्रॉफिट है इस चीज़ से. एंड व्हाट हैज़ इंडियाज़ रिस्पॉन्स. इस पूरे मुद्दे पर भारत का क्या कहना है और हुआ क्या है, अब क्या होगा, आगे घटना घटित होगी या अभी क्या चल रही है स्थिति, वो सारी चीज़ें इस आर्टिकल में डिस्कस की गई है. सो यू शुड गो थ्रू दिस आर्टिकल. आपको पूरा आर्टिकल पढ़ना चाहिए और ब्रीफली मैं आपसे सारी चीज़ें ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, ठीक है. द नेक्स्ट आर्टिकल इज़ IAF ऑन अ बाइंग स्पेस, सॉरी स्प्री. हाउ इज़ इंडिया बिल्डिंग अप द स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ ऑफ इट्स एयरफोर्स. एयरफोर्स पर बेस्ड है, इंडियन एयरफोर्स पर. तो बेसिकली मुद्दा ये है कि July 2 को द डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल दैट इज़ DAC चेयर्ड बाय डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह अप्रूव्ड, उन्होंने अप्रूव किया है डिफेंस डील को ऑफ 38,900 crores विच इंक्लूड्स प्रोक्योरमेंट ऑफ 21 MiG-29 फाइटर जेट फॉर द इंडियन एयरफोर्स. MiG-29 फाइटर जेट जो है उसके लिए अप्रूव कर दिया गया है एक सर्टेन अमाउंट दैट इज़ 38,900 crore rupees. ये अप्रूवल जो है वो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह द्वारा दिया गया है. डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के चेयरमैन हैं ये और 2 जुलाई को उनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है विथ अपग्रेडेशन ऑफ 59 एग्जिस्टिंग MiG-29 जेट्स. जो 59 MiG-29 जेट्स ऑलरेडी हमारे पास में हैं उसके अपग्रेडेशन के साथ में ही ये स्टेटमेंट दिया गया है. इन द IAF इन्वेंट्री एंड प्रोक्योरमेंट ऑफ
12 SU-30 MKI एयरक्राफ्ट फ्रॉम रशिया, और 12 SU-30 MKI एयरक्राफ्ट की भी रशिया से प्रोक्योरमेंट की बात की गई है। ठीक है, वॉट आर द मेजर डील्स अप्रूव, मेजरली क्या क्या डील्स अप्रूव की गई है? डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि MiG-29 प्रोक्योरमेंट और अपग्रेडेशन जो है वो रशिया से एस्टिमेट किया जा रहा है, जिसकी कॉस्टिंग करीब 7,418 करोड़ रुपीज़ आएगी, जबकि 12 SU-30 MKIs जो है विच विल बी लेंस प्रोड्यूस्ड बाय विच विल बी लेंस प्रोड्यूस्ड बाय हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL द्वारा प्रोड्यूस किए गए हैं, आर एस्टिमेटेड एट टू कॉस्ट 7,030 करोड़ रुपीज़, जिसकी कॉस्टिंग क्या आ रही है 10,730 करोड़ रुपीज़। अदर डील्स अप्रूव्ड बाई DAC इंक्लूड पिनाका रॉकेट से भी रिलेटेड जो स्टेटमेंट्स है या डील्स है उसे भी अप्रूव किया गया है। लॉन्ग रेंज जो है लॉन्ग रेंज लैंड अटैक मिसाइल सिस्टम है ऑफ ओवर 1000 किलोमीटर रेंज एंड क्लोज टू 250 एस्ट्रा बियॉन्ड अस्त्र बियॉन्ड विजुअल रेंज, ओके BVR दैट इज एयर टू एयर मिसाइल्स फॉर IAF, ओके द अस्त्रा MK has been integrated to the Sukhoi 30 MKI jets and is being inducted into the forces. An upgraded variant, the Astra MK2, is under development by the Defense Research and Development Organization, that is DRDO. What are the new fighter jets? Dekhiye, basically all it was all about fighter jets, हमने अभी discuss किया है। Fighter jets जितने भी हैं उनको upgrade करने और नए fighter jets जो है purchase करने की यहाँ पर बात की जा रही है। राजनाथ सिंह जो कि defense minister हैं, या हम कह सकते हैं defense ministry DAC के head हैं, chairman हैं, तो उन्होंने 2 जुलाई को statement दिया है। It means somewhere we are going to strengthen or strengthen our own पावर बाय परचेजिंग दी MiG-29, ओके। और इसके अलावा भी कई सारे जो हम अस्त्र या हम कह सकते हैं काफ़ी सारे जो मिसाइल्स हैं या जो हम कह सकते हैं काफ़ी सारे इक्विपमेंट्स जो हम परचेज करने जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं हमारे लिए ज़रूरी भी है। और अभी क्या इन चीज़ों की ज़रूरत है, क्या हमें ये चीज़ें खरीदने की ज़रूरत है, हमें स्ट्रेंथअप होने की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें जो है और कैसे हम अपने आप को स्ट्रेंथअप करते हैं इन सारी चीज़ों से, ये सारी चीज़ें इस आर्टिकल में डिस्कस की गई है। सो यू शुड गो फॉर इट, ओके। एंड उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, सारे आर्टिकल्स हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं। मैक्सिमम लेवल पर जो जो इंपॉर्टेंट बनता है वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। उसके अलावा भी अगर आपके माइंड में कोई न्यूज़ है जो आपको जो है क्वेरी क्रिएट करती है या आपके माइंड में क्वेश्चन मार्क क्रिएट करती है, तो आप मुझसे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, यू विल गेट योर आंसर। एंड एक रिक्वेस्ट है कि आप जिस तरह के स्टेटमेंट्स देते हैं कमेंट सेक्शन में, कहीं ना कहीं वो चैनल के ऊपर या आपके ऊपर इवन आपके ID पर भी बैड इम्पैक्ट क्रिएट करता है, जो हम बिल्कुल नहीं चाहते कि आपके रॉन्ग स्टेटमेंट फॉल्स स्टेटमेंट जो है, अगर आपको कोई भी इशू है तो आप उसे बिल्कुल प्रॉपर मैनर में जो है हमारे साथ में शेयर कीजिए, हम आपको उसका सॉल्यूशन जो है वो ज़रूर प्रोवाइड करवाएंगे, ओके। सो डोंट गेट सो स्ट्रेस्ड, यू विल डेफिनेटली गेट योर रिप्लाई, यू विल डेफिनेटली गेट योर सॉल्यूशन, सो डोंट गेट सो स्ट्रेस्ड अबाउट इट एंड ऑलवेज बी विद अस, कीप लर्निंग, कीप ज्वाइनिंग एंड कीप वॉचिंग, ओके। सो थैंक्स फॉर बींग विथ मी एंड दिस वॉज आयुषी जोशी ऑन द चैनल ऑफ अचीव IAS। आप देख सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल भी है अचीव IAS एडू मंडला नाम से, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट www.achieveis.co.in को भी विजिट कर सकते हैं, उस पर और भी कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, क्वेरीज या सीरीज जो भी अवेलेबल हैं वो सब ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारा स्पेशली लॉन्च्ड जो आंसर राइटिंग प्रोग्राम है, आंसर इवेल्यूएटिंग प्रोग्राम है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसी के साथ में अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जो आपकी स्क्रीन पर ऑलरेडी दे रखे हैं, ओके। सो थैंक्स फॉर बींग विथ मी, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट डे अहेड, हैप्पी संडे।